नमस्कार जो मानक काश दीर्घ दिन है लगी रोचे जिते भी एलोपैथिक मेडिसिन किंबा सिरप खाइला परे मध्य कमुनी से एक इजी घरे उपचार एपाई आपण ने गोटे चामच हलदी गुंड किसी छोट छोट कटा होता अदा खंड तुलसी पत्र 5-6टी एवं हाफ चामच मुलती पाउडर बा जष्टी मधुर पाउडर ए सबू गोटे ग्लास पानी रे भल से फुटातु पानी अधा हो गला परे एहाकू काढ़ी ठंडा करंतु ठंडा हैला परे अल्प टिके महू मिसई पियंतु एपरी किछि दिन करिबा फल रे दीर्घ दिन धरी लागी रहिथिबा काश बहुत जल्दी भल होई जिवो।